सकते हो, ठीक है। टेलर वाला बड़े पहले नौकरी कर रहा था, आगे नहीं ले जाऊँगा गाड़ी में, पीछे खड़ा करूँगा, ऐसा वैसा ये यहीं रख रहे, ठीक है। स्लैब यहाँ रख रहे, ठीक है। ओके, क्लियर है, ठीक है ना आपका भाई। चलिए अच्छी वीडियो आएगी इस बार, ठीक है ना वीडियो। ओके, आपको हेल्प करेगी ये वीडियो जो नया सीखना चाहते हैं हाइड्रा और फाना। ओके, पहले तो कुछ प्लान नहीं था, इतना रास्ता खराब है ना, रास्ता मिट्टी मिट्टी का पड़ा है। वो देखो कि मिट्टी मिट्टी का पड़ा है, इधर देखो कि मिट्टी मिट्टी का पड़ा है, सब मिट्टी मिट्टी का पड़ा है, ठीक है जी। तो चलो करते हैं इसको ही आज शाम। ओके जी, यार सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है, चैनल अपने को। ओके, लाइक वीडियो कर देना। आज वीडियो में यही था बस ओनली, बाकी तो ठीक है ना। ओके।